ये क्रिम्पिंग मशीन है, अभी क्रिम्पिंग करके आप लोग को दिखा रहे हैं। ले लेना है आपको और उसके बाद ये पतला लेयर आपको लेना है एकदम कंघी से। इस तरह से ऐसे बाल निकाले पतला लेयर, इसमें 3 पार्ट आपको करना है। अच्छे से प्रेस करना है। हाँ मम्मी, आप इसका फेशियल भी बनाओ। फिर लोग के बाद हम लोग घर चले जाएंगे। मैं अपना स्कूटी लेकर आया हूँ। इस तरह से आपका होगा, आगे पास से दिखेगा, ठीक है। और हम लोग गाँव पे बैठेंगे और मैं स्कूटी चलाएगी और मैं वहाँ आगे चाय पकड़ूंगा। चाय में मम्मी आपके पास बहुत सारा फेशियल है। इसी तरह से पूरे बाल में आपको कर लेना है। उसके बाद में आपको हेयर स्प्रे डालना है कि बहुत देर तक ले आपका टिकेगा, 12 घंटे तक टिकेगा। इसी तरीके से पूरे बाल में करना है। क्रीम पर बिल्कुल इसका प्लेट बैठना चाहिए, अलग नहीं होना चाहिए। थोड़ा भी अलग रहेगा तब का क्रिम्पिंग नहीं होगा सही से। इनका बिल्कुल सिल्की बाल है, सिल्की बाल में भी आप कर सकते हैं क्रिम्पिंग। क्रिम्पिंग करने से आपका घाना दिखेगा बाल। और सीरम लगा के बिल्कुल ना करें, सीरम लगा कर नहीं होता है क्रिम्पिंग। इसके बाद में आप स्प्रे, हेयर स्प्रे आप डाल सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा देर टिकाना है तो, अगर थोड़ी देर के लिए चाहिए तो नहीं, हेयर स्प्रे नहीं डालिए। क्रिम्पिंग करने के बाद आप कॉम नहीं कर सकते हैं। दूसरे दिन आपको क्रिम्पिंग से जूड़ा बनाना बताएंगे, क्रिम्पिंग करके किस तरह से जूड़ा बनाते हैं। सिल्की बाल में देखिए कितने अच्छे से क्रिम्पिंग हुआ है। देखो मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। 12 घंटा अगर टिकाना है तो आप हेयर स्प्रे डाल सकते हैं। सीरम बिल्कुल ही यूज ना करें, सीरम लगाने के बाद आपका क्रिम्पिंग नहीं होगा। मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।